बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बना रहे हैं आलू गोश्त शोरवे वाला, जो हर घर में बनता है। तकरीबन क्या तक बनता ही होगा हर घर में। इसके लिए मैंने लिए हैं 2 अदद प्याज, दही की 1 प्याली, 4 बड़े टमाटर, 4 दरमियाने साइज़ के आलू। ये गोश्त को मैंने बॉयल करके रख दिया है। इसकी यखनी मैंने अलग रख दी है शोरवे के लिए। और ये 1.5 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है। ये हरी मिर्च और हरा धनिया है। दही की प्याली है। ये मैंने ऑयल लिया है। देखिए फिनिशिंग ये हो गई। इसमें गोश्त बॉयल किया है। इसको सुबह मानना पड़ेगा सही से। मैं आप लोगों से कुछ वीडियो नहीं शेयर कर सकती, सही से पूरी रेसिपी नहीं दे सकती, क्योंकि मुझे बहुत परेशानी होती है। मेरा किचन बहुत छोटा है, सामान रखने में और वीडियो बनाने में। कोशिश करूँगी आगे आप लोगों को सही से वीडियो दे सकूँ, बना सकूँ, रेसिपी समझा सकूँ, क्योंकि मुझे सामान रखने में, इस्तेमाल करने में काफ़ी परेशानी होती है। इंशाल्लाह सब बेहतर हो जाएगा। मुझे बड़े किचन का बहुत शौक़ है और मैं इंशाल्लाह बनवाऊँगी। बस बच्चे एजुकेशन हासिल कर रहे हैं, हमारे लिए यही बहुत है। हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं। मेरे हस्बैंड बहुत अच्छे हैं माशाल्लाह से, हमारा बहुत ख्याल करते हैं। लेकिन आजकल की महंगाई बहुत है, खर्चे बहुत हैं, बच्चों की ज़रूरतें बहुत हो गई हैं। बच्चों को हम किसी चीज़ के लिए तरसा नहीं सकते। इस वजह से बच्चों के दिमाग में असर पड़ता है। बच्चे पढ़ाई में पीछे हो जाते हैं, दूसरे बच्चों से पीछे हो जाते हैं। इसलिए कोशिश करके जिससे भी करके हम अपने बच्चों की हर फरमाइश, जायज़ फरमाइश, नाजायज़ नहीं, जायज़ जो ज़रूरी है वो फरमाइश हम पूरी करते हैं। तो इस वजह से इस घर को बनाने में भी मेरी काफ़ी, मैंने लोन लिया था, मेहनत से मैंने गवर्नमेंट का घर बनवाया। इंशाल्लाह आगे भी बना लूँगी, खुद भी हिम्मत करूँगी और इंशाल्लाह आप लोग भी मेरी हेल्प करेंगे, मुझे पता है। और मेरी वीडियो को पसंद करते हैं आप लोग, मुझे पता है। आप मुझे सब्सक्राइब भी किया करें। चलो अब मैं आपको देखती हूँ आलू गोश्त की रेसिपी। प्याज रखती है गोल्डन करने के लिए। अपने डालूँगी इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, और यहाँ लग जाने वाली कोई आ गई 5 मिनट इसको खाली हाथ मिला के खाया करते रहे। रह जाता है तो मिलना पड़ता है। गर्मी बहुत है, बाहर स्टैंड वाला पक्का चल रहा है, जिसकी आप लोगों को आवाज़ आ रही होगी मेरी वीडियो में। मेरी कटोरी है, मैंने डाल दिया था, इसलिए शाम हो गया। तो आप लोगों का कोशिश करें गर्म चीज़ प्लास्टिक के बर्तन में। प्लास्टिक बर्तन तो मैं डालती नहीं, पता नहीं बस और गलतियाँ मैंने जल्दी में डाल दिया, इस वजह से कटोरी दिए कर। प्याज गोल्डन हो गए तो अदरक लहसुन दी, तो मैंने टमाटर डाल दिए। आप लोगों को नहीं बता सकी क्योंकि अजान हो रही थी। अजान की टाइम बात नहीं करनी चाहिए, आप लोगों को भी पता होगा। ये बात बताने की नहीं है, तो हर मुसलमान को पता होती है। तो मैंने टमाटर में जो खुले में सब्जी वगैरह में मसाला था, हल्दी, सूखा धनिया, नमक, लाल मिर्च मैंने नहीं दिया। थोड़ा मसाला डाल दी तो लाल मिर्च नहीं डाली, बहुत कम डाला, क्योंकि गोश्त बॉयल करके नहीं डाला था। अब इसको डाल दूँगी। नहीं तो अदरक लहसुन प्याज को गोले किस्म डाल के जब गोले सब कुछ एक साथ होते हैं, तो इसमें 10-15 मिनट ढक्कन ढक देती हूँ उल्टी आँच करके। जो मसाला सारा गल जाता है, मिक्स हो जाता है, फिर भून लेती हूँ। भूनने के बाद फिर मैं इसमें डाल जाती हूँ छोड़ देती हूँ। हाँ अगर मसाला लग रहा हो तो बीच में थोड़ा सा पानी जरूर डाला करें। ये रहा बॉयल किया हुआ गोश्त। जैसे दही ने रहने दी, ये डालते ईंट भी डालेंगे और भाजन में धनिया भी नहीं डलेगा और ये बर्तन में शोर ये आप लोगों ने खाने को ईजी लो, टेंशन नहीं लिया करो। खाना बनाना बहुत आसान है, कोई टेंशन नहीं होती है बनाने की। ये कैसे होगा, वो कैसे होगा, कुछ भी दिल से कुकिंग करो, सब कुछ अच्छा है।
इसमें शायद भी थोड़ी सी यखनी डालनी पड़ेगी, मुझे यखनी डाल के इसका ढक्कन बंद कर दूँगी 10-15 मिनट के लिए। तो उसके बाद ये देखिए 15 मिनट के बाद मैंने इसका ढक्कन खोल दिया है और अब मैं इसको भून लूँगी सही से। फिर इसमें यखनी डाल दूँगी, हरी मिर्च, ये देखिए सही हो जाएगा, हरी मिर्च और हरा धनिया इसमें डाल दूँगी। जितनी मुझे शोरबा रखना होगा मैं रखूँगी, ज़्यादा तो नहीं रखूँगी, थोड़ा सा रखूँगी। अब मेरे हस्बैंड को दिखाने में देर होगी, मैंने से दिखा दी है। मेरे पास में चाय देर से पी थी, तो चाय देर से पी तो फिर का मतलब खाना नहीं खा रहा, तो फिर मैं भून लूँगी। मैंने आपको कहा था कि मेरे जानने वालों के यहाँ शादी है, आज बच्चियों की ढोल की थी तो मैंने अपनी बेटी को भेज दिया। मेरा जाना नहीं हुआ कि घर के खिलाए काम है घर में, और बच्चियों का शंकाने में कहा आप चली जाएँ। फिर इंशाल्लाह कल मैं चली जाऊँगी, तो 2-3 दिन हैं, इंशाल्लाह चली जाएंगी। वैसे मैं जाती हूँ दिन के टाइम पे, अगर किसी मदद की किसी चीज़ की ज़रूरत होती है तो मैं चली जाती हूँ। लेकिन अभी बच्चियों का फंक्शन था, इस वजह से अपनी बेटियों को ही भेज दिया, छोटी बेटी को, बड़ी वाली को, दोनों को, दोनों चली गई हैं। ये देखो इस तरीके से मैं भून कर, बस अल्लाह बच्चे का नसीब अच्छा करे, यही दुआ किया करें। नए घर जाना, वहाँ पे सेट होना बहुत मुश्किल होता है। मेरी शादी भी बहुत छोटी उम्र में हुई थी। ये है कि मेरा हस्बैंड बहुत अच्छा है माशाल्लाह से, मेरा ससुराल भी बहुत अच्छा मिला। हमारी जॉइंट फैमिली थी, तकरीबन अच्छी खासी फैमिली थी हमारी, हम साथ ही रहते थे। लेकिन मेरा ससुराल बहुत अच्छा है माशाल्लाह से। खुद भी अच्छा होना चाहिए, अच्छे के साथ अच्छा रहोगे तो ठीक है, अच्छे के साथ बुरा करोगे तो अच्छा भी बुरा ही बन जाएगा आपके साथ। बुरे के साथ अच्छा बन के दिखाओगे तो बुरा अच्छा बन सकता है, लेकिन अच्छे के बुरे के साथ आप अच्छा बन के उसको अच्छा बनाएं। लेकिन अच्छे की इतनी आजमाइश मत करें कि उसको भी बुरा बनना पड़ जाए। बर्दाश्त रखें अपने अंदर, सबसे अच्छी चीज़ बर्दाश्त है। जितना इंसान बर्दाश्त करता है उतनी ज़िंदगी में उसको कामयाबियाँ नसीब होती हैं। जो होना होता है वो हो जाता है, लेकिन इंसान जज्बात में आके ना अपना आपा नहीं खोना चाहिए। ये देखिए मैंने इसको भून लिया है, थोड़ा सा और भूनूँ, इसका रोगन सही से आ जाए तो मैं इसमें यखनी ऐड कर दूँगी। और यहाँ पे मैं डाल दूँगी यखनी। ये मैंने गोश्त बॉयल करके निकाली थी। तो छोटा भाई बेटा, भाई नहीं मेरा छोटा बेटा, सॉरी छोटा बेटा अपने बड़े भाई को तंग कर रहा है, पढ़ने नहीं दे रहा, उनका शोर है। मुझे लाजमी जाना पड़ेगा, उसको समझाना पड़ेगा। वो ज़रूर कह रहा होगा कि कोई गेम या कुछ पासवर्ड नहीं खुलता है गेम का या कुछ, तो अपने भाई को कहते लगाते थे। अगर वो फारिग होता है तो लगा देता है, लेकिन अगर वो बिज़ी होता है अपनी पढ़ाई में तो वो डांट के इसको भगा देता है। और ये भी काफ़ी ज़िद्दी है, छोटा भी है, लाडला भी है, तो बात समझता नहीं है जब तक मुझे नहीं जाना पड़े, समझाना नहीं पड़े। प्यार से समझाएं बच्चों को, डांट डपट भी करनी चाहिए, बस मारे नहीं बच्चों को। हाथ बच्चों पे नहीं उठाना चाहिए, हाथ उठाने से कुछ भी नहीं होगा। आप लोगों का गुस्सा ठंडा हो जाता है और बच्चे ढीठ हो जाते हैं। ये का चमट कभी कभार लगा तो देती हूँ, फिर बाद में मुझे बहुत दुख होता है, बहुत ज़्यादा। बस इसको मैं कुछ देर बनने दूँगी, थोड़े से आलूओं में कसर है वो बन जाए, क्योंकि पानी भी सही है। पानी तो मैं डाला ही नहीं, यखनी उसको भी पकाने की ज़रूरत नहीं है, गोश्त को भी इतनी ख़ास पकाने की ज़रूरत नहीं थी। मसाला भी भुन चुका है, अभी हरी मिर्च हरा धनिया डाल के और मैं इसको 5-10 मिनट के लिए छोड़ दूँगी। उसके बाद मेरा सामान तैयार हो जाएगा। फिर मैं इसको आप लोगों को फाइनल लुक दिखाती हूँ। मेरी आवाज़ आप लोगों को कम आती होगी क्योंकि माइक सिस्टम भी अभी तक नहीं किया है। वो कहते हैं ना कि कुछ इंसान आगे होए, कुछ कामयाबी होती है तो हौसले बढ़ते जाते हैं, फिर इंसान सब सहूलत करता जाता है। फिलहाल जो है मैंने माइक सिस्टम का कुछ भी नहीं किया हुआ है, बस मोबाइल में वीडियो बनाती हूँ और अपलोड कर देती हूँ। इस वजह से वॉइस बाद में रिकॉर्ड करती हूँ तो कुछ वीडियो मिस हो जाती है, कुछ ऊपर नीचे हो जाती है। लेकिन मेरे सब्सक्राइबर बहुत अच्छे हैं, वो मुझे सपोर्ट कर रहे हैं। मुझे कामयाबी आप लोगों से ही मिलेगी, अल्लाह आप लोगों को भी कामयाबी नसीब करे। मैं ये फाइनल लुक बनाकर फिर आप लोगों को दिखा। यहाँ बना रही हूँ मैं रोटी।
यहाँ खाना तैयार हो गया है। ये आलू गोश्त मैंने अपने हस्बैंड की फरमाइश पे बनाए हैं, क्योंकि दिन को मैंने कबाब फ्राई किए थे तो मेरे हस्बैंड ने बोला आप शोरवे वाले खाने को दिल कर रहा है। मैंने बोला अगर शोरवे वाला होता तो कबाब फ्राई हो जाते, लेकिन कबाब के दरमियान शोरवे वाला सामान जल्दी से नहीं बन सकता। इंशाल्लाह फिर शाम में बनाऊँगी। तो मैंने फिर उनकी फरमाइश पे ये बना दिया है। कैसे लगा आपको ये रेसिपी आलू और गोश्त की, ज़रूर बनाइएगा। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो उसको शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।